Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Hi everyone. How are you? Hopefully you are enjoying happy, healthy and peaceful life with your family members and your friends, and you are watching Live Wisely. आज हम कोल्ड एंड कफ को डिस्कस करेंगे कि हम किस तरह से अपने बेबीज़ को प्रोटेक्ट कर सकते हैं इन बीमारियों से। जैसे ही सीज़न चेंज होना स्टार्ट होता है, एज़ यू नो सीज़न चेंज हो रहा है, विंटर्स आर इन, तो हम किस तरह से अपने बेबीज़ की केयर कर सकते हैं। हमें अपने बेबीज़ को प्रोटेक्ट करना है कि वो बीमार ही ना हो। सीज़न चेंज होता है, बेबीज़ में फ्लू एंड कफ स्टार्ट हो जाता है, एंड अगर सीज़न स्टार्ट में ही बेबीज़ को फ्लू एंड कफ हो जाए तो फिर पूरा सीज़न ऑन एंड ऑफ बेबीज़ में ये डिजीज़ रहती ही हैं। सो हमें अपने बेबीज़ को, स्पेशली न्यू बॉर्न बेबीज़ को प्रोटेक्ट करना है, उन्हें वार्म क्लोथ्स वेयर करवाने हैं। समर्स में हम अपने बेबीज़ को स्लीवलेस या हाफ स्लीव्स के कपड़े वेयर करवा रहे होते हैं। सो अब हमें अपने बेबीज़ को फुल स्लीव्स के ड्रेसेस की तरफ लेके जाना है। फुल स्लीव, थोड़े से हार्ड स्टफ वाला जो है, स्लीव्स वाले जो कपड़े हैं वो अपने बेबीज़ को हमने वेयर करवाने हैं ताकि वो बीमार ही ना हो। इसके अलावा हमें अपने बेबीज़ की वाटर के इनटेक को बहुत अच्छा रखना है, स्पेशली वार्म लिक्विड जैसे कि टीज़ हो गई, कहवे हो गए, वो हमें अपनी बेबीज़ की डाइट में ऐड करने हैं। एंड ठंडी चीज़ें, कूल चीज़ें जो होती हैं, आइसक्रीम्स वगैरह, उनको हमें अवॉइड करना है। हमें अपने बेबीज़ को आइसक्रीम्स वगैरह बिल्कुल भी नहीं देनी है। आज मैं आपके साथ टू होम रेमेडीज़ शेयर कर रही हूँ। वन इज़ फॉर द फ्लू एंड वन इज़ फॉर द कोल्ड। जी, सबसे पहले हम बात करेंगे फ्लू की होम रेमेडी की, विद द 3 किचन इंग्रेडिएंट्स। ये रेमेडी 3 किचन की इंग्रेडिएंट के साथ बनेगी। हमने लेने हैं, हमें चाहिए होंगे 2 बिग कैडेमन। जी, हमें 2 बड़ी इलायची चाहिए होंगी इसके लिए, 2 सिनेमन पीसेस, 2 दालचीनी के पीसेस टुकड़े आपने ले लेने हैं, एंड 1 पिंच अजवाइन, कैरम सीड्स। इन 3 इंग्रेडिएंट्स को आपने बॉईल कर लेना है इन द 2 कप वाटर। रिड्यूस हो जाएगी हाफ, तो आपने अपने बेबीज़ को देना है। ये आपने ये नीम गर्म देना है, बिल्कुल ठंडा नहीं देना है। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया, हमें अपनी बेबीज़ की डाइट में वार्म लिक्विड्स को ऐड करना है। दिस इज़ अ स्पेशल होम रेमेडी फॉर द फ्लू ऑफ द बेबी। ये इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। ये आप अपने न्यू बॉर्न बेबीज़ को, बहुत स्मॉल बेबीज़ की डाइट में भी ऐड कर सकते हैं। इसके अलावा आपने अपने बेबी के इम्यून सिस्टम को भी स्ट्रॉन्ग करना है विद अ गुड डाइट। गुड हेल्थी डाइट हमने अपने बेबीज़ को देनी है ताकि हमारे बेबीज़ बीमार ही ना हों। अब बात करते हैं हम कफ़ की। जी, कफ़, खांसी हो जाती है हमारे बेबीज़ को, उनके जो लंग्स हैं, चेस्ट एरिया है, वो सारा इन्फेक्ट होता है। इसके लिए मैं आपके साथ एक स्पेशल होम रेमेडी जो है वो शेयर कर रही हूँ। हमें चाहिए होंगी इसके लिए, इस होम मेड रेसिपी के लिए, रेमेडी के लिए हमें क्या क्या चीज़ें चाहिए। हमें चाहिए 2 इंच का पीस जिंजर का, आपने इसे ग्रेट कर लेना है, इसका जूस निकाल लेना है। इस जूस में आपने ऐड करना है 1 टीस्पून हनी एंड 1 टीस्पून लेमन जूस। आपने इन 3 इंग्रेडिएंट्स को ऐड कर लेना है, अपने बेबीज़ को देना है फॉर द कफ। लेमन जूस जो है उसमें होता है विटामिन सी। विटामिन सी जो है इम्यून सिस्टम को बेटर करता है हमारे बेबीज़ का इम्यून सिस्टम बेटर होगा तो वो बीमार ही नहीं होंगे। फ्लू एंड कफ 2 मेन जो है डिजीज़ हैं। जैसे ही सीज़न चेंज होता है हमारे बेबीज़ को स्टार्ट हो जाता है फ्लू एंड कफ। सो आपने अपने बेबीज़ का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है, उन्हें मसाज करते रहना है उनके चेस्ट एरिया पे, नेक एरिया पे, ताकि वो बीमार ही ना हों। अल्लाह हाफ़िज़।